सो हे गाइस, गुड मॉर्निंग। ये है अपनी पल्सर N250। तो अपनी 250 पे यानी कि सभी की जितनी भी N250 हैं लोगों के गाड़ी में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स रहती है। तो आज उस प्रॉब्लम से थोड़ा सा हम बात करते हैं। सबसे इसकी जो मेजर प्रॉब्लम रहती है, इसके डिस्क पैड से आवाज़ आना। कि बहुत से लोगों के थोड़े दिन चलाते हैं तो डिस्क पैड से आवाज़ आने लगती है चर चर की। तो आज इसका सोल्यूशन मैं बताने वाला हूँ भाई। अगर आपके डिस्क पैड में ऐसी आवाज़ आ रही है चर चर की, तो आपको कुछ नहीं करना। बहुत से एजेंसी वाले बाहर वाले कहेंगे कि आपका डिस्क प्लेट ख़राब हो चुकी है, ये ख़राब हो चुका है। तो आपको उस चक्कर में नहीं पड़ना। आपको क्या करना है, इसको खुलवा के एक बार रेगवार मरवा लेना है। उसके बाद ऑटोमेटिकली आपकी डिस्क पैड ठीक हो जाएगी और आपकी गाड़ी की वॉइस भी बंद हो जाएगी। तो ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए हमें लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और फॉलो कर लें, ठीक है।